मंडे हो या संडे रोज खाओ अंडे, क्योंकि अब अंडे रखने के लिए बहुत सारी जगह आपके फ्रिज में होने वाली है। ये है प्लास्टिक फोल्डेबल एग ट्रे जो आपको होलसेल रेट पे मिलने वाला है। इसमें आप एक साथ 24 एग्स को स्टोर कर सकते हो। ये 3 लेयर फोल्डेबल डिजाइन के साथ आता है। जब आपके पास एग्स ना हो तो इसे फोल्ड करके आप रख सकते हो। इसका स्लीक डिजाइन है ना, फ्रिज में एकदम परफेक्टली फिट हो जाता है, स्पेस बचाता है। इसे आप जितना ज्यादा बल्क में परचेस करोगे उतना ही ज्यादा रीजनेबल रेट मिलेगा अदर ऑनलाइन मार्केट प्लेस के कंपेरिजन में। ये हर किचन की जरूरत है, स्पेस सेविंग बहुत ज्यादा करता है। तो इसे होलसेल रेट में परचेस करने के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए।